स्वागत करुच्ची आम चैनल आकाशवाणी को आसतु आम सह एक नुआ यात्रा आरंभ करवा। भल लगे लाइक करंतु, सब्सक्राइब करने को जमार भूलंतु नहीं। आ मन को छुईले शेयर करंतु, कमेंट रे लिखंतु आपण केउठु देखुछंती। शिशु को काश सिरप मना। मध्य प्रदेश और राजस्थान शिशु मृत्यु पर सतर्क कराइला स्वास्थ्य विभाग। काश हेले सिरप खाइबार अभ्यास रही किंतु यह शिशुओं पर मारात्मक हो पारे। एणु 2 वर्षर कम बयसर शिशुओं पर काश सिरप लेखिबा और बंटन करने उपरे कटाकणा लगैछंती स्वास्थ्य सेवा निर्देशालय। जदि क्लिनिकाली मूल्यांकन डाक्तरों पाखरे यह एकमात्र विकल्प होता है ताहाको उपयुक्त परामर्श देवा लगी कहिछंती निर्देशालय। मध्य प्रदेश रे छिंदवाड़ा जिलार काश सिरप पी 11 जन शिशु को मृत्यु होगा प्रसंग में विचार करी यही चेतावनी जारी कराई। काश सिरप खाइबा द्वारा शिशु को किडनी नष्ट होउछि एवं यह मृत्युर कारण होउछि। मध्य प्रदेश भली राजस्थान में मध्य समान घटना घटुछि। भरतपुर 2 जन एवं सिक्कर रे जड़े शिशुंकर यही काश सिरप खाई मृत्यु होइतिबा अभियोग होइछि। यही चेतावनी कहुछि वर्षरु कम बयसर पिलांक मध्य कफ सिरप दबा साधारणतः सुपारिश करा जाय नाही। सेहीपरि काश एवं थंडा औषध 2 वर्षरु कम बयसर पिलामानकु लेखिबा किंबा बंटन करा जिबा उचित नुहे। एगुड़िक साधारणतः 5 वर्षरु कम बयसर पिला एवं ताठारु अधिक बयसर पिलांक पई सुपारिश करा जाय नाही। जदि केतेबेले डाक्टर एही परामर्श देउचंती ताहा उपरे कठोर व्यवहार कराजिवो एवं उपयुक्त डोज ठिकଣା पालन करने आवश्यक। सर्वनिम्न प्रभावशाली अवधि एवं एकाधिक औषध मिश्रण को एड़ाइबा सहित सतर्कतार सह क्लिनिकाल मूल्यांकन अनुसरण करने उचित। यह व्यतीत केंद्र स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय अधीन डाक्टर DGHS द्वारा प्रेस्क्रिप्शन पालन संपर्क में जनसाधारण को सचेतन करा जाई परिबो। DGHS एक परामर्श रे कहिसंती। कोविडर नुआ वेरिएंट पूर्व अपेक्षा क्षिप्र गति में व्यापुची। शीत आसवा पूर्व कोरोना भाइरस एक वेरिएंट लोक को द्रुत गति संक्रमण करुच्ची, नाक को बंद कर देउची, आउ निश्वास नेबारे कष्ट हेउची। या सहित थंडा लगिबा, थक्का लगिबा, मुंड बिंधिबा, झाड़ा बांती आदि देखा दाउची। XFG नामक यही नुआ वेरिएंट साधारण रे स्टाटस बोली कहा जाउची। विश्व स्वास्थ्य संगठन जून 25 तारिख रे एक डॉक्यूमेंट प्रकाश करथिला जेउतरे XFG को एक SARS V2 वेरिएंट भाव में नहीं या ऊपर नजर रखा जाइछि। XFG हेउची ओमिक्रॉन रो 2टी सबस्ट्रेनर रो एक हाइब्रिड। यह प्रथम जनवरी 2025 रे दक्षिण पूर्व एशिया रे चिन्हट होइतिला। या परे विश्वव्यापी व्यापीबारे लागि यह इम्यून सिस्टम को सांघातिक भाव प्रभावित करुच्ची। यही कारणरू यह अधिक संक्रामक बोली कहुच्छी। यही खबर शुणिया परे आपणक मनरे निश्चित सनका पशिजी, मनरे प्रश्न आसबनी पुणी हेबनी तो लॉकडाउन, पुणी मास्क पिंधिबा हेबनी तो बाध्यतामूलक। तेबे कोविडर यही वेरिएंट एबे भारत में नुह अमेरिका रे व्यापीबार लगी। अमेरिकार 19टी राज्य रे हलचल सृष्टि कलानी। विशेषकर नेवाडा, उटा, कनेक्टिकट एवं देलवार रे आतंक खेलाई। वर्तमान चिंतार कारण हेउची यह भारत को आक्रांत करिवो नहीं तो पुणी नेबनी तो ये जीवन बाजी। तेबे कोविड-19 टीका यह विरुद्ध रे प्रभावशाली हेबो बोली हु कहिछि। गणारे मिलिबो LPG सिलिंडर। गृहिणी सरकार को दिवाली गिफ्ट। प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना अधीन उत्तर प्रदेश राज्यर प्राय 18.5 मिलियन महिला हिताधिकारी को मागणारे LPG सिलिंडर रिलीव करने को सुविधा मिलिबो। शुक्रवार दिन अनुष्ठित कैबिनेट बैठक में यही निष्पत्ति निया जाइछि एवं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यह व्यक्तिगत भाव में अनुमोदन करछंती। सरकार अनुଯାयी यही योजन लक्ष्य होउछि पार्वण ऋतु में गरीब एवं असहाय परिवार रोषई संपर्कित चिंता को दूर करने, सेमानक घरे एक सुंदर दीपावली पालन सुनिश्चित करने। यही योजना अधीन योग्य महिला माने अक्टोबर रु डिसेम्बर 2025 मध्य दीपावली समय एक मागणा सिलिंडर पाइबे। या सहित जनवरी रु मार्च 2026 पर्यंत होली समय आउ एक मागणा सिलिंडर प्रदान करा जिवो। आर्थिक वर्ष रे यही योजना रे मोट 1,355,34 कोटी टंका खर्च करा जिवो, जहा द्वारा प्रत्येक योग्य परिवार उपकृत हेबे। यह मन रखिबा गुरुत्वपूर्ण जे यही योजनार लाभ केवल सही महिला को मिलिबो जो माने उज्ज्वल योजना रे पंजीकृत होइछंती एवं जो मानकर नाम BPL परिवार भाव में तालिकाभुक्त होइछि। सेही परि मागणा सिलिंडर पाइबा पई समस्त आवश्यक डॉक्यूमेंट अपडेट हेबा आवश्यक एवं आधार प्रमाणकारी समाप्त हेबा आवश्यक। सरकार हित
ହିତାधिकारी आधार प्रमाणीकरण शेष तारीख 31 डिसेम्बर 2025 धार्य कर जदि यही प्रक्रिया शेष तारीख सुधा समाप्त न हुए तेबे आपण मागणा सिलिंडर पाइबारु वंचित हो पारती। राज्य सरकार दाबी करछन जे एही निष्पत्ति दीपावली पवित्र अवसर में लक्ष लक्ष गरीब परिवार को गुरुत्वपूर्ण आश्वस्ति प्रदान करिवो एवं महिला आत्मनिर्भरशीलता को मजबूत करिवो। उज्ज्वल योजना राज्यर परिवार पई केवल खाद्य एवं पानीय व्यवस्था को सरल करिवो नहीं बरं स्वच्छ इंधन सेमानकर स्वास्थ्य एवं सामाजिक स्थिति को मध्य उन्नत करिवो। केंद्र सरकार बदलाइले नियम कर्मचारी भत्ता उपरे पकाइब प्रभाव। केंद्र सरकार कर्मचारी भत्ता उपरे प्रभाव पकाइब एक बड़ निष्पत्ति नहीं। सरकार ड्रेस भत्ता संबंधी नियम संशोधन करछंती। नूतन निर्देशनामी अनुसायी 1 जुलाई 2025 पर जोग देउथुवा नूतन कर्मचारी मध्य एहार लाभ पाइबे। डाक विभाग एही संबंध रे एक नूतन निर्देश जारी करछि जहाँ अवसर प्राप्त एवं नूतन नियुक्ति पाइथिबा कर्मचारी परिस्थिति सृष्टि कर एही नूतन निर्देश वर्ष मध्य भाग में जोग देउथुबा किंबा अवसर नेउथुबा कर्मचारी मानक पई आश्वस्ति आनिछि। नियम एबे स्पष्ट होइतिबारु सेमानकु आउ चिंता करिबाकु पड़िबो नाही जे सेमानकर ड्रेस भत्ता केबे एवं केते दिया जिवो। 24 सेप्टेम्बर 2025 रे जारी होइतिबा एक आदेश रे कुहा जाइछे जेउ कर्मचारी माने वर्षर मध्य भाग रे योगदान करंती किंबा अवसर नियंती सेमानकु एबे प्रो राटा माध्यम ड्रेस भत्ता दिया जिवो। ड्रेस भत्ता हेउची सरकार द्वारा कार्यरत कर्मचारी मानकु प्रदान कराउतबा एक परिमाण जेउ मानकु ड्यूटी समय रे यूनिफॉर्म पिंधिबा को बाध्यतामूलक कराइछि। अगस्त 2017 रे जारी होइतिबा एक सर्कुलर रे अर्थ मंत्रालय कहिछे ड्रेस भत्ता वर्तमान पोशाक भत्ता मौलिक उपकरण भत्ता यूनिफॉर्म रक्षणाबेक्षण भत्ता गाउन भत्ता एवं जोता भत्ता समेत अनेक विद्यमान भत्ता को मिश्रण करे। जून 2025 रे जारी होइतिबा एक पूर्व आदेश रे कुहा जाइतिला जुलाई 2025 पर अवसर नेउथुवा कर्मचारी अर्थ मंत्रालय ठारू स्पष्टीकरण मगा जाइतिला एवं पुराना 2020 नियम जे पर्यंत कार्यकारी होब ताहाकू लक्ष्य रखाइछि। विवाहर प्रथम राति पर चलीगला वृद्धों जीवन। 75 वर्षीय वृद्ध संग्रामनार 35 वर्षीय मनभावती को विवाह करते। बाहागर पर पत्नी सह प्रथम राति कटाइवा पर सकाळ को प्राणवायु चली जाइतिला। 35 वर्षर कन्या को 75 वर्षीय बर मंदिर रे पड़ला हाथ गंटी मथारे सिंदूर देले नववधू को घर को नेले हेले विवाहर प्रथम राति पर चलीगला वृद्धों जीवन। घटनाटी उत्तर प्रदेश जौनपुर जिलार संग्रुमार नामक जड़े 75 वर्षीय वृद्ध तांकठारु अधा वयसर महिला को करथिले विवाह। महिला बयस 35 वर्ष। संग्रुराम भाभी जीवन बाकी समय काटिदेवे नुआ पत्नी सह। बाहाघर पर पत्नी सह कटाइथिले प्रथम राति हेले सकाळ हेला बेलू उड़ी जाइतिला वृद्धंकर प्राणवायु। वर्षक तले संग्रुराम प्रथम स्त्रीर मृत्यु होइतिला। गोटे वर्ष है एकाकी जीवन बिताउथिले से तांकर कौनसी पिलापिली भी नथिले। बयसर अपन्नार निज पई साथीटी बाछिथिले संग्रुराम। द्वितीय विवाह पई मन बळाइथिले। एहाकू समस्ते विरोध करथिले मध्य से कहा कथा शुणी नथिले। सेप्टेम्बर 30 रे जलाईपुर अंचल रे 35 वर्षीय मनभावती को विवाह करथिले। मंदिर रे पारंपरिक रीतिनीति रे बाहागर होइतिला। बाहागर दिन सबकिछि ठीकठाक थिला। दुई जण राति सारा परस्पर सह कथा होइतिले। कथाबार्तार राति पाई जाइतिला बोली कहिसंती मनभावती। तांको कहिया कथा बाहागर परदिन सकाळे संग्रुराम को स्वास्थ्य अवस्था हठात बिगड़ी जाइतिला। तांको तुरंत हॉस्पिटल निया जाइतिला हेले डाक्तर तांको मृत घोषणा करथिले। एही घटना को नहीं एबे चारिआडे चर्चा जोर धरछि।